जय जगन्नाथ फ्रेंड आसतु बनैबा द्वितीय घांट तरकारी से सब पनीपरिया को माँ काटिकी नहीं जाइए। एठी काली ठारू भिगेकी रखी देइथिला बुट मटर को देखु फ्रेंड फास्ट जो नाल जातीय परिबा रहिला ताकू तेल पकई प्रथम आम कषिदबा तापर सब पनीपरिया देकी जेतिकी मुताबक आमको पानी दरकार पाखापाखि ये 2 कंसा पानी नहीं जाइए। मुझे अध किलो डाली नहीं काली ठारू भिजा होता मट बुटर को नहीं जाइए तापर ताको आम घोड़े दबा। एठी अदा रसुण कंचा लका को तार गोटे पेस्ट बने नहीं चिकेन मसला 1 चमच पकई पेस्ट को आम देदबा तापर बाइगण को पकईकी से गोटे चमच जीरा गुंड और धनिया गुंड पकईदबा ताप पनीपरिया भलसे सिझी सारापर शेष नड़िया पकईकी गोलैदबा तापर तेल पकई जीरा सोरिष फुटण दे लंका पकई मारिदबा गोटे भल छुंक धनिया पत्र पकई गरम मसला पकईदबा खाई पीकी एंजॉय करंतु। मो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब निश्चिंत करंतु।